अमेरिका में जब भूकंप आता है तो लोग इससे पहले कि कुछ नुकसान हो जाए फटाफट प्रिकॉशंस लेकर घर से बाहर आ जाते हैं। जापान में जब भूकंप आता है तो लोग दीवार के कोने पे लगकर अपने सिर के ऊपर कुछ ऐसा रखते हैं जिससे उनको चोट से बचाव हो। इंडिया में जब भूकंप आता है तो लोग प्रिकॉशंस लेने से पहले फेसबुक पर पोस्ट अपलोड करते हैं, व्हाट्सएप पर स्टेटस और ट्विटर पर ट्वीट कि भूकंप आया है, प्रिकॉशंस ले लो।